अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ मोहम्मद अब्दुल्ला। तो कैसे हैं आप सभी लोग? होप सो आप सभी लोग ठीक होंगे और अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे होंगे। आज की वीडियो में हम जो प्रोडक्ट लेके आए हैं वो एक मैकेनिकल कीबोर्ड है। आप इसे 100% मैकेनिकल नहीं कह सकते, लेकिन 80 टू 85% ये मैकेनिकल कीबोर्ड है। ये एक गेम पावर की तरफ से आता है, वारलॉक कॉम्पैक्ट 87 कीज मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड। इस पे फ्रंट पे इसका डिज़ाइन दिखाया गया है, किस तरह का डिज़ाइन है, और नीचे इसकी ब्रांडिंग हुई है रेनबो बैकलाइट। तो इट मीन्स कि ये RGB लाइट सपोर्ट करता है। तो इसे बैक से चेक कर लेते हैं। बैक पे हाईलाइटिंग फीचर इसका कलर दिखाया हुआ ब्लैक कलर है, और मैकेनिकल येस। नंबर ऑफ कीज 87, स्विच प्रोड्यूस आउट रैम्प और स्विच लाइफ टाइम 50 लाख टाइम्स। तो ज़बरदस्त है ये। तो लाइट एनिमेशन 19 मॉड्स और एंटी गोस्ट, फुली एंटी गोस्टिंग मेटल सरफेस। तो वक्त ज़ाया किया बिना इसे अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं कैसी प्रोडक्ट है और किस तरह की पैकेजिंग है। सबसे पहले इसे यहाँ से ओपन कर लेते हैं। यहाँ से इस तरह करके ओपन होगा, इस तरह इसे ओपन करेंगे और इस तरह करते साथ ही आपको एक प्रीमियम किस्म की ब्लैक कलर की क्वालिटी मिलेगी, और ये आपको काफ़ी ज़बरदस्त किस्म के साइड पे प्रोटेक्शन के लिए मिलेंगे। तो सबसे पहले बाहर निकाल लेते हैं, फिर अपना कीबोर्ड बाहर निकालते हैं। ये हमारा आ गया कीबोर्ड। इसको हम यहीं पे अनबॉक्स कर लेते हैं। आज थोड़ी सी असल में जगह की इशू है, तो थोड़ा सा ज़रा आज इशू हो रहा है। इस साइड में रख लेते हैं। ये ओपन साथ करते ही आपको इस तरह की लुक प्रोवाइड करता है, और साथ में इसकी जो तार है वो भी काफ़ी ज़बरदस्त मटेरियल की बनी हुई है। इसको भी ओपन कर लेते हैं। यहाँ से ओपन होगा। जी, तो ये USB टाइप A में आता है, और इसकी जो नीचे से क्वालिटी है ये वाकई मेटल की है, और इसकी साउंड आप सुन सकते हैं, कितनी ज़बरदस्त साउंड है, काफ़ी अच्छी साउंड है। इसको लैपटॉप के साथ कनेक्ट कर लेते हैं, और इसमें फर्दर इन द बॉक्स आपको एक गाइड मिल जाती है गेम पावर की तरफ से, जो इसमें सारा देखें आप, जैसा देख सकते हैं गेमिंग मोड बताए हुए, मेंटेनेंस एंड यूज़, वारंटी वगैरह सब कुछ इसकी बताई हुई है, ओनली फॉर गेमर्स। तो इसे कनेक्ट करके चेक करते हैं और आपको दिखाते हैं। जी, तो हम इसे अब कनेक्ट करके चेक कर लेते हैं लैपटॉप के साथ। ये यहाँ से कनेक्ट हुए तो काफ़ी ज़बरदस्त किस्म के एनिमेशन इसमें आ रहे हैं। ये पावर ऑन होने के इसके हैं। ये देखिए फुली ये ओपन हो जाता है। ये अगर हम जैसा प्रेस करेंगे तो एक प्रेस पे ये फुल लाइट अप होगा। वन टैप एंड ऑल विल बी गॉन। इसमें से सबसे पहले मोड्स चेक कर लेते हैं। फंक्शन को दबा के यहाँ से इसके ये चेक कर लेते हैं। सबसे पहले ये फुल आपको मिलेगा। फुल अगर आपने इस तरह यूज़ करना है कलर्स में तो आप इस तरह यूज़ कर सकते हैं। फिर फंक्शन को दबा के एक और इसका मोड चेक कर लेते हैं। ये भी एक इसी तरह का मोड है कि आप टच करेंगे तो ये ऑल लाइट अप हो जाएगा। एक और इसका चेक कर लेते हैं। ये वाला चेक कर लेते हैं तो ये इस तरह चलता रहेगा, और जो कि बहुत ज़बरदस्त लग रहा है। एक जगह पे जाकर रुक जाता है, और इसके ओनली बैक पे इसके नहीं है, लाइट नहीं है। इसके कीज़ के अंदर भी लाइट है, जो कि बहुत अच्छी चीज़ है। और चेक कर लेते हैं, डेल से चेक कर लेते हैं। ये इस तरह मतलब एक वेव में चलता है, ये भी बहुत ज़बरदस्त है। एंड में चेक करें तो बिल्कुल लाइट्स ख़त्म, आपने लाइट्स अगर नहीं यूज़ करनी तब। और फंक्शन से इससे चेक कर लेते हैं तो ये एक एक लाइट यूज़ होती है इससे। बाकी और चेक करते हैं। एक मैंने इसमें सुना था गेमिंग मोड भी है, वो चेक कर लेते हैं। नहीं, इसमें था गेमिंग मोड, मैंने सुना था। यहाँ पे WASD पे
ये लाइट्स ऑन हो जाती हैं और इसकी जो साउंड है वो काफ़ी ज़बरदस्त है, मुझे बहुत अच्छी लगी। काफ़ी मतलब एक ज़बरदस्त किस्म की फ़ील देता है आपको। तो इसकी जो प्राइसिंग है वो तकरीबन अराउंड दराज पे आपको एक्सक्लूसिवली अवेलेबल है। ये आपको मिल जाएगा 4500 से 5000 के बीच में, और गेम पावर का ऑफिशियल है। और प्राइस इसकी बहुत मुनासिब है, असल में ये चाइना से आते हैं तो ये इसलिए प्राइसेस अच्छे हैं इनके, वरना आप अगर रेड ड्रैगन वगैरह के देख लें तो उनके तो बहुत एक्सपेंसिव हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और लाजमी से मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी, और बाकी दोस्तों के साथ शेयर कर दें। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।